अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, असी तो समान दिखेना पिया मुकम्मल साइकिल मोटर का। ये सी समान ते हाल सुपर स्टार 17 मॉडल का पूरी गड्डी। ये फैंसी बड़वैसी डल टैंकी है वे, ये टापे भी डल करवैसी, एक कान गिलास भी डालन। देसी डबल स्टैंड सिल्वर रंग करवैस। ये चिमटा थी गया, सेटअप थी गया, चैन कवर थी गया। देख सकते हो कदा ये फ्रेम भी है। फ्रेम टोटल काम करवाना है। देख सकते हो सर, वीडियो पूरी डिटा करो। मेरे चैनल शहजाद रंगशाद को सब्सक्राइब कर दिता कर लागी। ठीक है सर, देखो टापे शापे ये बिल्कुल जैनवन बड़े आला है। जालियां भी सिल्वर रंग करवाना है। बाटा में सिल्वर कलर है। जालियां देखिए सिलेंडर बिया समान ही दा ए पे। ये देख सकते हो कि दी हालत इंदी। यक्का वाला तैयार करे सो तो आपको अगली वीडियो ते दिखे सो इंशाल्लाह। ये निकल वाले सामान को बफ मरे मेरा में जी ये जंग है बिल्कुल साफ थी वैसी। ये मध्यम ते पे बिल्कुल चमक चाल से देखो सही हाफ पेन हुए हाफ पेन पॉलिश करे सो बिल्कुल चमक के हाथ बढ़ गए सन। ठीक है सही।